मोटर ऐसे खोली जाती है भाई रिक्शा की। देखें वीडियो और लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। कितना पानी निकलता है इसमें। ये लॉक होता है यहाँ पे, इसको खोलना पड़ता है पहले। लेवल की दे एल की, उसके बाद एल की के ये नट होते हैं 6, ये खोलने 4 नंबर की आर्मेल की 4 नंबर की एल की लगती है यहाँ पे। पहले एल की नटों को अंदर से मिट्टी साफ कर लें। के अंदर से क्या निकलता है? इसमें से एक गिलास पानी निकलता है। गिली गिली छू हो जाएगा अभी देखो। ये ऊपर की प्लेट होती है मोटर की, इसको हथौड़ी से या किसी औजार से मारे ये बाहर निकल जाएगी। ये पानी देखिए भाई, देखिए पानी ही पानी, इतना पानी निकला है इसमें से। ये देखिए ये सारा पानी निकल गया है अंदर से। ये देखो प्लेट का क्या हाल हो रखा है। ये बरसात में ये पानी में गाड़ी में चलाने का परिणाम है। जिससे मोटर जल भी सकती है और बच भी सकती है। आपकी रिक्शा जाम हो जाएगी। हाल इस मोटर का ये देखो आपको कितना- क्या लगता है, ये बच गई होगी? ये तो ऐसा लग रहा है जैसे चल गई होगी। देखते हैं, कोशिश करते हैं। क्या मिलता है। अब इसको पेट्रोल से वॉश करेंगे, पेट्रोल से वॉश करेंगे इसको। फिर इसको 1 घंटा सुखाना है। फिर या उसके बाद धूप में सुखाओ इसको या ब्लोअर से सुखाओ। पेट्रोल से वॉश करके फिर इसमें सेंसर लगेगा। सेंसर भी खत्म है। ये देखिए सेंसर बिल्कुल शॉर्ट हो रखे हैं। अब ये ऐसे निकलेगा। देखो, रूटर के और प्लेट के बीच में हाथ कभी में भी उंगली न डाले। हाथ ना डाले, नहीं तो हाथ कट जाएगा। ये अपना रूटर निकल गया है, जो मैग्नेट होता है जिसमें ये मोटर होती है अपनी। मोटर का बुरा हाल है। ये बचने के देखिए आसार मोटर कम का है। दूसरी साइड से बिल्कुल रेड हो रखी है, जंग लगा हुआ है पानी में चल चल के।